एक शांत गांव में एक मेहनती गाय ट्रैक्टर से अपना खेत जोतकर मूली के बीज बोती है और रोज पानी देकर फसल उगाती है। कुछ ही दिनों में खेत हरी भरी मूली से भर जाता है। तभी एक शरारती बंदर डंडा लेकर खेत में घुसता है और मूली उखाड़कर इधर उधर फेंकने लगता है। गाय उसे रोकती है, लेकिन बंदर उसे मार देता है। दुखी होकर गाय पुलिस को बुलाती है। पुलिस आकर बंदर को पकड़ लेती है। अंत में गाय अपने खराब हुए खेत के पास बैठकर रोने लगती है, क्योंकि किसी ने उसकी मेहनत को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।